अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल PK7 और आज हम आपको बताएंगे कि ये हमारे पास LG का विंडो AC है। इसकी फ़ैन मोटर ऑन नहीं हो रही क्योंकि इसका बैरिंग जैम है। आपको भी दिखाते हैं, ये देखें इसके अंदर ये इसकी फ़ैन मोटर है, ये ऑन नहीं हो रही। ये इसका फ़ैन है, ये देखें इसके बैरिंग जैम है, ये देखें ये बिल्कुल हार्ड हुए हैं। अब हम इसको ऑन करते हैं और आपको दिखाते हैं। अगर इसके बैरिंग जैम हो तो इसका कंप्रेसर तो ऑन हो रहा है लेकिन मोटर ऑन नहीं हो रही। ये देखें फ्रेंड, ये देखें कितनी आवाज़ आ रही है इसकी मोटर के अंदर से। ये तकरीबन 1 या 2 मिनट चलेगी। देखें ऑन हो गई है ये मोटर। ये तकरीबन 1 या 2 मिनट बाद ऑटोमेटिकली इसका बैरिंग जैम हो जाएगा और ये बंद हो जाएगी। ठीक है, इसका बैरिंग चेंज करने का तरीका आपको बताते हैं। आप बैरिंग इसका आवाज़ बहुत आ रही थी इसलिए बंद कर दी है क्योंकि इसका बैरिंग ख़राब है। ये देखें, आज हम आपको बताते हैं इसको बैरिंग चेंज करने का तरीका। आप घर में इसका बैरिंग चेंज कर सकते हैं अगर आपकी मोटर जैम है। सबसे पहले आपने ये देखें इसके ये पेच लगे हुए हैं, इसको ओपन करना है। पेच इसके हमने ओपन कर लिया। ये एक पेच इधर बचा है, ये देखें तो भी ओपन करते हैं। इसके टापे वगैरह के बाद आपने इसका वेपोरेटर निकालना है और उसके बाद इसका कंडेंसर साइड पे करना है। ठीक है, ये देखें आप फ्रेंड, ये देखें हमारा कंडेंसर ओपन हो चुका है और वेपोरेटर भी ओपन कर दिया इसका। ठीक है, अब आपने इसका आउट फैन निकालना है। ये देखें आप, ये इसका क्लैंप लगा हुआ है। ठीक है, ये प्लास है, ऐसे इसको आपने दबाना है। देखें ऐसे, ठीक है, ऐसे दबा के ये बाहर आ जाएगा। और ये है इसका ब्लोअर का जो है क्लैंप, ये भी आपने जैसे आउट फैन का क्लैंप निकाला है उसी तरीके से आपने इसको निकालना है। ठीक है, ये देखें अब बहुत आसानी से इसके फ़ैन को और ब्लोअर को निकाल सकते हैं। आपने प्लास या हथौड़ी लेनी है और इसके फ़ैन को, ये देखें देखें फ्रेंड्स, ये इसका आउट फैन है जो गर्म हवा बाहर फेंकता है। उसके बाद आपने ये देखें, ये इसकी मोटर है, इसके 4 पेच लगे हुए हैं, 1 2 3 और 4। इसको ओपन करना है। इसके बाद आपने ऐसे इसको थोड़ा रोटर इसके घुमाना है, इसकी शाफड़ को, ऐसे मोटर को बाहर खींचना है। ये देखें मोटर आपकी निकल गई है। और इधर से ये देखें ये जो वायर आ रही हैं ये इसके बॉक्स के अंदर लगी हुई हैं। ये 2 पेच बॉक्स के हैं। इसको ओपन करके इसके अंदर क्लिप्स लगा हुआ होगा, वो आपने निकाल लेना है।
ये देखें दोस्तों, ये इसकी मोटर का क्लिप्स है, इसको आपने ऐसे खींच के निकालना है और मोटर आपकी निकल गई है। इसी वीडियो में हम आपको इसको कनेक्शन भी बताएंगे कि इसकी 1 स्पीड 2 स्पीड और कैपेसिटर को कौन सी तारें लगती हैं, इसी वीडियो में हम आपको बताएंगे। पहले इसके बैरिंग चेंज करते हैं और आपको भी दिखाते हैं इसके बैरिंग चेंज कैसे होते हैं। ये मोटर है, ये देखें दोस्तों, ये इसके लॉक हैं, ये देखें। इसको आपने छेनी और हथौड़ी की मदद से सीधा करना है ताकि इसका हम रोटर निकाल सकें। देखें, देखें ये सीधा हो चुका है, ठीक है। चारों इसके लाकों को आपने ऐसे ही सीधा करना है, ठीक है। फ्रंट मोटर ओपन हो चुकी है, इसको आपने ये देखें इधर से आपने इसको पकड़ना है और नीचे किसी चीज़ पे मारना है इसको ऐसे। ये देखें, इसका रोटर है, इसका रोटर है और ये इसकी मोटर है। देखें बिल्कुल ठीक है, जली वगैरह नहीं है, बस इसका बैरिंग है जो वो ख़राब हुआ। ये देखें, ये देखो पकड़ा हुआ इसमें। सबसे पहले आपने इसको ये देखें जंग है, रेगमार की मदद से आपने इसको अच्छी तरह साफ़ करना है दोनों साइड से। फ्रेंड्स रेगमार आपने लगा लिया, ये देखें ये इसका रोटर है, बिल्कुल साफ़ हो गया है। अब हम इसके बैरिंग निकालते हैं। ऐसे आपने इसको रखना है सीधा, बिल्कुल कहीं ज़मीन पर रख लें या कहीं मज़बूत जगह पर रखना है, ठीक है। ये देखें ऐसे कुछ छेनी लेनी है आपने, इधर रख के ये देखें, दूसरे को भी इसी तरह। चलो दोनों बैरिंग निकल गए। फ्रेंड्स ये देखें 1201 इसका साइज़ है और ये हमारे पास न्यू बैरिंग है जो हमने अभी लगाने हैं इसको, ठीक है। देखें थोड़ा लूज था, देखिए इसको हम थोड़ा ठोक लेते हैं। ये देखें फ्रेंड्स, ये बिल्कुल इस क्लैंप के साथ लगना चाहिए, ये देखें। अब हम इसको ऊपर से थोड़ा ठोकेंगे, देखें ये बिल्कुल ठीक हो गया। अब हम दूसरा बैरिंग लगाते हैं। ये NAF रजिस्टर्ड कंपनी के बैरिंग है, चाइना के। ये देखें मेड इन चाइना है। ये देखें दोनों बैरिंग लग गए हैं हमारे, देखें कोई आवाज़ वगैरह नहीं है, बिल्कुल ठीक है। अब हम वैसे ही मोटर को फिट कर देते हैं। एक बात का आपने ख्याल रखना है, ये जो रोटर है जिस साइड से आपने ऐसे निकाला था तो ऐसे ही इसके अंदर डालना है। अगर ऐसे निकाला था तो
ऐसे ही इसके अंदर डालना है, ठीक है। हमने निकाला था ऐसे। आप इसको निशानी वगैरह भी लगा सकते हैं। ये देखें, ये देखें बैरिंग हमारे लग चुके हैं। और जो लाक हमने ओपन किए थे इसके, ये वाले, इसको आपने वैसे ही बंद कर देना। ठीक है फ्रेंड्स, मोटर हमारी तैयार हो चुकी है। और अब हम आपको इसके कनेक्शन जो होते हैं वो बता देते हैं। ये देखें, ये इसके कनेक्शन की वायर की स्पेसिफिकेशन ऊपर उन्होंने लिखी हुई है। ये देखें, इसकी 5 वायर हैं। ये इसका क्लिप है, जो 5 वायर हैं इसकी। ये देखें फ्रेंड्स, ये जो इसकी येलो और ब्राउन तार है, ये देखें, ये दोनों एक साइड पे लगी हुई हैं, येलो और ब्राउन। ये दोनों कैपेसिटर की तारें हैं। और बाकी ये जो हैं तीनों, रेड, ब्लैक और ब्लू, ये तीनों स्पीड की तारें हैं। ये देखें, उन्होंने बताया हुआ है एक येलो और दूसरा ब्राउन जो वायर है, इसको आपने कैपेसिटर के साथ अटैच करना है। और एक इधर ब्राउन से फिर उठानी है। और ये तीनों बाकी हैं जो ये स्पीडें हैं। ये देखें, एक कैपेसिटर के साथ अटैच करनी है ब्राउन के साथ, और 3 स्पीडों में से कहीं से भी एक लगा देनी है। हाई में लगाएंगे तो हाई हवा आएगी, अगर लो में लगाएंगे तो लो हवा आएगी। ठीक है फ्रेंड्स, अगर हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़।